Deepnath back again another video in DN world. It's DN world. तो बहुत दिनों के बाद वीडियो आ रहा है मुझे मालूम है, बट अभी जो ना हमारे यहाँ पर जो सिचुएशन है आसाम हाईलैंड डिस्ट्रिक्ट पर जो पानी पूरा फ्लड है, आप देख सकते हो। ये देखो इतना पानी है आपको क्या बताऊँ। और 2007 को आया था फ्लड और इसके बाद फिर आया है 2018 को आया था, तब मैं नहीं था इधर, मैं चेन्नई में था। तो अभी जो फ्लड है मिला है, अभी मुझे बहुत इंजॉय कर रहा हूँ। तो इस वीडियो में आपको देखने को ये मिलेगा कि फ्लड है क्या है नहीं है, और जो व्यू है आपको दिखाने का पूरा ट्राई करूँगा। तो इस वीडियो में बने रहेगा और डोंट फॉरगेट टू लाइक एंड सब्सक्राइब। अभी बोटिंग कर रहे हैं, आप लोग देख सकते हो। And subscribe our channel. Thank you for watching video.